कभी ये सोचा है, जब आप सो रहे होते हो तब आपको सोते वक्त कभी छींक नहीं आती, लेकिन जागते हुए तो जरूर आती है, और इतनी तेज आती है कि पूरे शरीर को ठंडक पड़ जाए। लेकिन सोचने वाली बात तो ये है कि सोते टाइम खुशबूदार हवा तो बड़े ही आराम से निकल जाती है, लेकिन छींक क्यों नहीं आती? वो इसलिए क्योंकि जब हम बहुत चैन और सुकून की नींद ले रहे होते हैं तो हम जहाँ से जानलेवा छींके मारते हैं, यानी हमारी छींकने में मदद करने वाली नसें भी सो जाती हैं, और जब हम लोग सो जाते हैं तो ये नस भी सो जाती हैं। इसीलिए सोते टाइम कोई भी इंसान छींक का धमाका नहीं कर सकता।